राम राम सभी क्रिकेटर भाइयों को। मैं आपका भाई विकी जहांगीर। एक लेदर का बैट था जो अपने पास रिपेयरिंग के लिए आया था। कंडीशन देख लो वीडियो के माध्यम से, बहुत ख़राब कंडीशन में था। इसको अपन ने अब रेडी कर दिया है। रेडी करने के बाद बैट कैसा लग रहा है भाइयों, बेस्ट क्वालिटी रिपेयरिंग के लिए DM ज़रूर करें। अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा ID को फॉलो करें। ज़्यादा से ज़्यादा क्रिकेटर भाई शेयर करें, सपोर्ट करें। आपका भाई विकी, और बेस्ट हम बेस्ट रिपेयरिंग करके देंगे।